वॉशिंग मशीन में जब कपड़े धुल जाए ना मुकम्मल साबुन से, तो 3 दफा पानी बहा दें। 3 दफा का मतलब ये कि वॉशिंग मशीन को भरें, पाइप से पानी 1 दफा निकाल दिया, फिर दोबारा भरा, फिर निकाल दिया, फिर तीसरी दफा भरा, तीसरी दफा निकाल दिया, कपड़ा पाक। और आसान तरीका है, पानी जारी कर दें। 1 दफा जब कपड़े मुकम्मल धुल जाएं तो वॉशिंग मशीन को में पानी भरें एक तरफ से और दूसरी तरफ पाइप से निकाल दें, तो पानी जारी हो जाएगा। जब इतना पानी निकल जाए कि साबुन आपको अंदाजा हो गालिब गुमान हो, तो पानी पाक, कपड़ा पाक हो जाएगा। ऑटोमेटिक मशीन 3 दफा धोती है, तो 1 दफा खुद से धो लें उसको। हाँ, 3 दफा धोती है वो तो। लेकिन अगर आपका ख्याल है उससे साबुन नहीं निकला, तो 1 दफा और उसमें पानी। और ऑटोमेटिक मशीन ये थोड़ी कहती है कि दोबारा मैं पानी निकाल नहीं सकती, तो 1 दफा पानी डाल के फिर निकाल दें उसमें, ठीक है ना।